हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ मीवी प्ले का अनबॉक्सिंग, साउंड क्वालिटी टेस्टिंग एंड रिव्यू तीनों ही आपके साथ शेयर करूंगी। इससे पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल बटन को भी क्लिक करो। तो चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो ये मुझे फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाया था। इंडिपेंडेंस डे की जो सेल थी वहाँ पर मैंने इसे मंगवाया था और इसका जो पैकेट है मैंने इसे अनबॉक्सिंग कर लिया है दोस्तों, पर इसे हम अनबॉक्सिंग करेंगे। ये रहा मेरा बिलिंग। इससे ये मैंने 699 रुपीज़ में यानी 700 के आसपास मैंने इसे सेल पे परचेज़ किया है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अगर आप इस स्पीकर को लेना चाहते हो तो कोई सेल वगैरह पे ही लो, जहाँ पर आपको अच्छा खासा जो डिस्काउंट है वो मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा मीवी का ये प्ले, और यहाँ पर जो मैंने मंगवाया है वो वाइट कलर पे है। इसमें आपको बहुत सारा कलर वैरायटी देखने को मिल जाता है, जो कि ऑरेंज है, ब्लैक है, ब्लू है, ग्रीन है और नियॉन कलर पे भी मिलता है। ये यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा ब्लूटूथ स्पीकर है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है मीवी प्ले ब्लूटूथ स्पीकर 5 वर्ड HD साउंड, पावरफुल बेस एंड मेड इन इंडिया प्रोडक्ट। ठीक है, ये आपको ब्लूटूथ 5 के साथ आपको मिलता है, जो कि बहुत आपको अच्छी खासी जो कनेक्टिविटी है वो आपको मिलेगा। और ये हाई डेफिनेशन साउंड के साथ आता है, जो कि बहुत आपको जो साउंड क्वालिटी का जो एक्सपीरियंस है वो भी अच्छा मिलने वाला है। और इसमें आपको जो है वो स्प्लैश एंड डस्ट प्रूफ भी मिलता है, जो कि आपको हल्का फुल्का जो पानी है या फिर धूल वगैरह है उससे आपकी जो स्पीकर है उसे बचाएगा और इसे लॉन्ग लास्टिंग भी करेगा। और इसमें आपको 1 ईयर जो वारंटी है वो भी आपको मिलता है। तो चलो फ्रेंड्स, हम फटाफट से इसे अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। बॉक्स का जो फिनिशिंग है दोस्तों वो आपको मैट फिनिश में मिलेगा, और साथ में आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको मीवी का कुछ कागज़ वगैरह मिलेगा, जो कि फर्स्ट जो है वो वारंटी कार्ड है 1 ईयर का। उसके बाद इसमें मीवी का जो मतलब ब्रांडिंग है वो मिलेगा, और उसमें साथ आपको यूज़र मैनुअल भी मिलेगा कि आपको इसे कैसे यूज़ कर सकते हो। तो ये सब कुछ यहाँ पर लिखा है। और ये रहा हमारा ब्लूटूथ स्पीकर। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ, ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये बहुत ही हल्की सी लाइट वेट के साथ आपको मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। क्योंकि ज़्यादातर जो ब्लूटूथ स्पीकर होता है ना दोस्तों वो हेवी होता है, और लाइट वेट होने का यही फ़ायदा है दोस्तों कि आप इसे कहीं भी कभी भी ले जा सकते हो, कोई भी दिक्कत वगैरह आपको महसूस नहीं होती है। और बॉक्स में आपको और 2 चीज़ मिलता है, जो कि एक है ये ऑक्सी केबल, और इसका जो क्वालिटी है आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा है, प्रीमियम लग रहा है। इसे आप अपनी मोबाइल से कनेक्ट करके भी चला सकते हो। और दूसरा जो चीज़ आपको मिलता है वो है माइक्रो USB पोर्ट। ये यहाँ पर भी आप देख सकते हो मीवी का ब्रांड है। इससे आप इस स्पीकर को अच्छे से चार्ज कर सकते हो। और बॉक्स फिलहाल नहीं है कुछ भी। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ, यहाँ पर आपको बहुत सारा जो बटन है ना दोस्तों वो मिलता है। ये रहा पावर ऑन ऑफ का बटन, ये रहा पॉज का बटन, यहाँ पर आपको जो चार्जिंग है वो मिलता है, ये रहा चार्जिंग, और ये रहा स्पीकर। और यहाँ पर आप देख सकते हो वॉल्यूम प्लस और माइनस की बटन। ठीक है, और ये जो जगह खाली है दोस्तों ये बेस के लिए है। ये रहा आपकी जो स्पीकर है वो, मतलब ये रहा आपकी माइक्रोफोन, और ये रहा LED इंडिकेटर। ठीक है, और ये रहा हमारा बेस, मतलब स्पीकर का बेस। ठीक है, तो ये जो स्पीकर है दोस्तों ये ब्लूटूथ 5 के साथ आता है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था। और इसका जो रेंज है दोस्तों वो 10 मीटर का है, जो कि अच्छा खासा रेंज है। और इसमें जो बैटरी है दोस्तों वो 1000 mAh का बैटरी है, और इसे चार्ज होने में 2 आवर्स तक लगता है। और अगर आप इसे यूज़ कर रहे हो तो ये आपको बैटरी जो है वो 10 आवर्स तक आराम से चल जाएगा। ठीक है, और इसका जो स्पीकर है दोस्तों वो 5 वाट का है, और स्पीकर क्वालिटी जो है वो गुड है। तो चलो अब हम साउंड क्वालिटी जो है उसे चेक कर लेते हैं। और यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो इस ब्लूटूथ स्पीकर के साथ आपको यहाँ पर हैंगिंग का भी ऑप्शन मिलता है,
और जिस कलर पे आपको यहाँ पर मिली है उसी कलर पे ये जो हैंगिंग वाला ये जो रस्सी है वो आपको मिलता है। तो काफ़ी अच्छा है कि आप इसे हैंग करके कहीं भी ले जा सकते हो दोस्तों, तो अच्छा है। और मैंने इसे पेयर कर लिया है ब्लूटूथ से और अब हम इसमें साउंड क्वालिटी चेक करेंगे म्यूज़िक प्ले करके, ठीक है। तो चलो फ्रेंड्स, हम इसमें म्यूज़िक जो है वो प्ले करना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया इसका जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा है और इसका जो बेस है वो तो कमाल का है दोस्तों। अगर आप इससे म्यूज़िक चल रहे हो फुल वॉल्यूम पे तो आराम से ये आपको 10 आवर तक यानी 10 घंटे तक ये चलेगा। और मैंने इसे 1 घंटे से चला रही हूँ दोस्तों और अभी भी मुझ पे ये 50% जो बैटरी है वो शो कर रहा है। इसका जो बैटरी बैकअप है दोस्तों वो काफ़ी कमाल का है दोस्तों। साउंड क्वालिटी, बेस, माइक, दैट्स वेरी गुड। और अगर मैं बात करूँ कॉल क्वालिटी का तो कॉल क्वालिटी अच्छा है दोस्तों, पर जैसे कि आप अगर स्पीकर से कॉल करते हो तो वो बात जो है वो आपको सामने वाला जो है वो पहचान लेता है कि आप स्पीकर से बात कर रहे हो। और अगर आप रूम पे बात कर रहे हो स्पीकर से तो वो जो साउंड है वो इको होता है। तो कॉल क्वालिटी भी इसका अच्छा है दोस्तों, माइक भी बहुत ही अच्छा है और बेस भी काफ़ी कमाल का है। स्पीकर इसका 5 वाट का है पर बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी इसमें प्रोवाइड होता है दोस्तों। तो मेरा हाईली सजेशन तो यही है कि आप इस स्पीकर के साथ जा सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक है, आप वहाँ से ज़रूर चेकआउट करो। और ध्यान में रखना कि जब भी आपको सेल चल रहा है तभी आपको इस स्पीकर को परचेज़ करना है दोस्तों। साथ जो मेरा एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है और मैं भी आपको सजेस्ट करूँगी कि आप भी इसे जाके परचेज़ करो दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल बटन को भी क्लिक करो और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और कमेंट करके बताओ कि आप इसे लेना चाहोगे या नहीं। तो चलो फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।